Hello everyone, welcome to iQuanta. I'm Anmol. I'm a faculty at iQuanta and I got a rank of 39 in CLAT and I'm currently a third year law student at the National Law School of India, University Bangalore. So today we are starting with a series of the most important CLAT topics that are very much important for your CLAT 2025. So the first topic of the day is the 50th G7 summit that happened in 2024. Okay. So this was the summit and this was the official photograph that happened in Italy. So you know her, this Giorgia Meloni, this Rishi Sunak, Joe Biden. She is the president of the European Commission. He is the president of the European Council. So this was the summit held at Apulia in Italy. Okay, so we'll be dealing with all the different dimensions that are there in G7. So G7 kab bana tha, how it was established, we'll be discussing all of those, right? Okay. So what is G7? So G7 is basically an intergovernmental, political and economic forum. Okay, so what is intergovernmental? It is basically all your heads of government. I'm talking about heads of government, not state. It's not state, it's heads of government who will attend the summit. Summit that will happen every year, like this year, which happened in Italy. How many members are there? Obviously, the name suggests that is 7. We have Canada. We have USA. We have Japan. We have Germany. We have France. We have Italy, we have UK. I guess there are 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So there are 7 members, okay? Additionally, the European Union is a non-enumerated member, which means non-enumerated member ka matlab kya hota hai? Basically, it is not counted. Matlab basically, hum G8 nahi bolenge, G7 bolenge, right? So EU, you can say, it is not an observer per se, but it is just a member who will be attending all the summits. Okay. Each member's head of government or state, okay, along with the EU's Commission President and European Council President meet, will happen annually at the G7 summit. Other high-ranking officials of the G7 and the EU meet throughout the year. Okay? So basically, this will happen annually and all the heads of the government or the state, they will attend. But again, heads of the government, it's written here, but still, heads of government hi honge because it's a leader summit. Okay? Just like in India, we have the president and the prime minister. So leader, we consider, he's the prime minister, not the president, if we are talking about India. Okay, he is the head of the government. Okay. So then how was G7 established? G7 was established by a treaty? No. It is not established by a treaty. So basically this was a forum which was established. Apan dekhenge ki how it was established. But it was not based on a treaty, that's for sure. Then is there a permanent secretariat? No. We don't have a permanent secretariat. Okay. How are the summits organized then? Agar koi treaty nahi hai, agar koi permanent secretariat nahi hai, how are the summits organized? Summits are organized through a presidency system. Summits are organized by a presidency system. So basically, agar aap dekho, jaise har saal koi ek country ko presidency milti hai, or you can say koi ek country, it will host the summit. So is saal agar dekhoge aap, to it was Italy. So later 2025 mein it would be Canada, correct? So aise chalti jayegi, har saal koi naya G7 member ko host karne ka mauka milega, right? Okay, so yahan pe ek important cheez, G7 countries have together a population about 780 million people, which is almost 10% of the world population and comprises of 50% of the worldwide nominal net wealth and as of 24 about 30% of the world GDP. Isse kya infer kar sakte apan that how powerful is G7 and how influential and powerful. Theek hai? Okay.
सो टॉकिंग अबाउट हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, कैसे एस्टैब्लिश हुआ था G7, वी नीड टू नो दैट. सो फर्स्टली इन 1973 देयर वाज अ यॉम किप्पुर वॉर. यॉम किप्पुर वॉर वाज अ, इट वाज एन अरब इजरायली वॉर. सो उस टाइम बहुत सारा वॉर हो रहा था, राइट? इट वाज द थर्ड और फोर्थ इजरायली वॉर, ठीक है, आफ्टर द 1967 वॉर जो कि सीरिया में हुआ था, राइट? सो दिस वाज द अरब इजरायली वॉर. सो बेसिकली द अरब कंट्रीज एंड द इजराइल वॉज फाइटिंग अगेंस्ट ईच अदर, ठीक है. सो बेसिकली ये जो वॉर होती है उसके बाद क्या होता है, देयर वाज एन ऑर्गेनाइजेशन विच इज ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अरब पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्रीज, जिसका अभी नया नाम ओपेक है, ठीक है. सो ये अरब हट गया है, राइट? बाकी सेम है. दिस इज, सो दिस ऑर्गेनाइजेशन वॉज एस्टैब्लिश इन 1960 इन बगदाद, ठीक है, 1960 में ऑर्गेनाइज होता है. तो बेसिकली दिस इज अ ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्रीज. सो जितने भी पेट्रोल एक्सपोर्ट करते हैं कंट्रीज, दे फॉर्मड अ ऑर्गेनाइजेशन इंस्टीट्यूशन, यू कैन से, राइट? सो ये इंस्टीट्यूशन बेसिकली, इनका मोटिव ये था कि आप मिल के, फॉर एग्जाम्पल ये जो मिडल ईस्ट कंट्रीज हैं, जैसे आपका हो गया इराक हो गया एंड अदर जितने भी आपको मिडल ईस्ट कंट्रीज हैं, दे हैव डिसाइडेड कि हम साथ में पेट्रोल एक्सपोर्ट करेंगे. दैट्स वाई दीज कंट्रीज आर सो रिच ऑल्सो. सो बहुत ज़्यादा रिच हैं ये, ठीक है, पैसे बहुत कमाते हैं. सो दे बेसिकली दे इम्पोज अ टोटल ऑयल एम्बार्गो, टोटल ऑयल एम्बार्गो ऑन दोज कंट्रीज हु फॉट इन सपोर्ट ऑफ इसराइल, जिन्होंने भी इसराइल का साथ दिया उनके ऊपर एक ऑयल एम्बार्गो लगेगा, राइट? ऑयल एम्बार्गो का मतलब यह है कि हम आपको ऑयल नहीं बेचेंगे, ठीक है, अब से आपको कोई ऑयल नहीं बेचेगा. कोई ऑयल नहीं बेचेगा मतलब पूरा ओपेक में देयर आर 12 कंट्रीज ऑलमोस्ट, देयर आर ऑलमोस्ट 12 कंट्रीज, वो सारी कंट्रीज से आपका रिलेशंस विद रिस्पेक्ट टू ऑयल वो कट ऑफ हो जाएगा, राइट? तो यू वोंट गेट ऑयल. तो आपके लिए बहुत दिक्कत की बात है अगर ऑयल नहीं मिलेगा, बहुत सारी दिक्कत है, यू नो दैट कि हाउ मच यूजफुल इज पेट्रोल, राइट? पेट्रोल एंड इट्स सप्लीमेंट्स. तो बेसिकली ये जब ऑयल एम्बार्गो होता है, स्पेशली ये कंट्रीज US, UK, जापान, इनको बहुत दिक्कत हुई, राइट? तो इसीलिए देयर वाज अ कंसेप्ट ऑफ फोरम फॉर एन कैपिटलिस्ट वर्ल्ड्स मेजर इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्रीज इमर्ज्ड. सो बेसिकली एक फोरम बनता है जिसमें कुछ कंट्रीज, ठीक है, कुछ कंट्रीज दे केम टुगेदर एंड दे थॉट कि हम एक अपना दुनिया बनाते हैं जिसमें हम अपनी सुख दुख की बातें, फॉर एग्जाम्पल आपकी इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, सोशल इश्यूज हम डिस्कस करेंगे, राइट? दिस वॉज देयर. सो देयर वॉज अ ग्रुप ऑफ 5 कंट्रीज, दैट इज वेस्ट जर्मनी, उस टाइम जर्मनी पूरा नहीं बना था, जो कि 1990 में यूनिफाई होता है, राइट? जापान, US, UK, फ्रांस, द 5 कंट्रीज, दे बेसिकली हेल्ड अ समिट, दैट इज द फर्स्ट समिट ऑफ G7 विच इज हेल्ड इन फ्रांस इन 15th to 17th नवंबर 1975. तो ये आपका फर्स्ट समिट होता है, ठीक है, इसी में ही. सो बेसिकली ये जब बन जाता है ग्रुप ऑफ 5, पहले ही बन जाता है, राइट? इनफॉर्मली बन जाता है, फॉर्मल नहीं हुआ है. नाउ जी, जो ये जो फर्स्ट समिट होता है यहाँ पे, ये G6 बन जाता है, जो बेसिकली यहाँ पे ग्रुप ऑफ 6 है. ग्रुप ऑफ 6 कैसे बनता है, यहाँ पे इटली ऐड हो जाता है, तो यहीं पे इटली को इनवाइट किया जाता है, तो इटली ऐड हो जाता है. नाउ इट्स G6. नाउ 1976 में सेकेंड समिट होता है जो कि USA में होता है. द सेकेंड समिट ऑफ G7 हैपेंड इन USA. इन द समिट कैनेडा वॉज एडेड, तो कैनेडा को ऐड कर लिया जाता है, ठीक है. 1977 में UK ने होस्ट किया दैट समिट उस ईयर का. सो UK इन्वाइटेड द यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी. सो बेसिकली यहां पे सिंपल सा बात है, यूरोपियन यूनियन को, एंड उसके बहुत सारे पार्ट्स हैं, उसके कमीशन वगैरह वगैरह सबको इन्वाइट किया जाता है कि यूरोप भी पार्ट बने हमारा, ठीक है. सो अब से लेकर, मतलब सिंस 1981, ठीक है, ये जितने भी यूरोपियन यूनियन है उसके प्रेसिडेंट, जो मैंने दिखाया आपका कमीशन, सो उर्सुला वॉन डर लायन एंड आपका चार्ल्स मार्सल, दे हैव बीन अटेंडिंग
दिस सिंस 1981 हर साल, ठीक है, जैसे G7 के सारे मेंबर्स अटेंड करते हैं, ये भी अटेंड कर रहे हैं, राइट। देन इन 1997 रशिया वॉज इन्वाइटेड, सो भैया रशिया को भी इन्वाइट किया जाता है, सो रशिया इन्वाइट होता है। देन इन 1998 रशिया बिकेम अ फुल टाइम मेंबर। सो 1998 में दिस बिकेम G8। सो कैन यू सी ग्रुप ऑफ फाइव, दैट इज G5 से ग्रुप 8 बन जाता है, राइट, इन 1998। देन इन 2014, देखो 1998 से हम चलते हैं 2014 में क्या होता है, सो रशिया एनेक्स्ड द क्रीमियन पेनिनसुला। सो आपका क्रीमियन पेनिनसुला कहां पे है? क्रीमियन पेनिनसुला, यू कैन से क्रीमिया पेनिनसुला, दिस इज अ पार्ट ऑफ यूक्रेन। तो यूक्रेन का एक पार्ट जो कि क्रीमिया था, उसको रशिया ने ले लिया। नाउ दिस स्टार्टेड द यूक्रेन वॉर, अगर आप देखोगे तो यहीं से आपका यूक्रेन वॉर जो कि अब तक चला आ रहा है वो यहां से स्टार्ट होता है, करेक्ट। 2014 में जब रशिया ने एनेक्स किया क्रीमिया को, बेसिकली इस टाइम पे जितने भी बाकी G7 मेंबर्स थे, ठीक है, उन्होंने इसका विथड्रॉ किया। एंड रशिया 2014 में रशिया वॉज ड्यू टू दिस इवेंट रशिया वॉज एक्सपेल्ड फ्रॉम G7, ठीक है, चलो नेक्स्ट। सो अभी करेंटली क्या होता है, अंटिल नाउ आपको पता चल गया हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है, G7 के बारे में बेसिक फैक्ट्स पता चल गए। अगर मैं थोड़ा सा और समराइज करूं, सो यू कैन से, अगर आपको ये क्वेश्चन आता है व्हेन वाज G7 एस्टैब्लिश्ड, आप बताओगे 1975। व्हेन वाज द फर्स्ट G7 समिट हैपेंड, दैट इज इन फ्रांस, दैट इज इन ऑल्सो 1975, ठीक है, ये आपको क्वेश्चन पता होना चाहिए। एंड कोई अगर ये बोल दे कि G7 का कोई ट्रीटी है, परमानेंट सेक्रेटरी है यहाँ पे वहां पे, तो नहीं है, ये आपको सिंपल से याद रखना है, ओके। Now currently the 50th summit was held in Italy. Kab hua tha? 15th to 17th June 2024. Kahan pe? In the city of Fasano in Apulia in Italy. So this was organized by Giorgia Meloni, who is the head of government in Italy. Correct? So yahan pe aapka jo famous meme banta hai, Meloni. ठीक है, जो कि मिलोनी एंड नरेंद्र मोदी से बनता है वो, तो वो भी आपको पता होगा, ये जो मीम चलता है इंस्टाग्राम पे वगैरह वगैरह, राइट। देन 51st समिट जो कि अपन ने डिस्कस किया, जो कि कनाडा में होगा जून 2025 में होगा, एंड ये जस्टिन ट्रूडियो कराएंगे, ठीक है, ओके। देन इस जो ये आपको समिट था, ऑल G7 मेंबर्स पार्टिसिपेटेड इन दैट, ठीक है, सारे इंक्लूडिंग द रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द यूरोपियन यूनियन। अपन ने देखा दो लोग, चार्ल्स एंड उर्सुला, दे अटेंडेड द यूरोपियन यूनियन, आई मीन दे अटेंडेड G7 फ्रॉम द EU, ठीक है। द प्रेसिडेंट ऑफ द यूरोपियन कमीशन हैज बीन अ परमानेंटली वेलकम पार्टिसिपेंट एट ऑल मीटिंग्स सिंस 1981, जैसे अपन ने डिस्कस किया था, करेक्ट। दिस वॉज अ सिग्निफिकेंट G7 समिट बिकॉज दिस वॉज द फर्स्ट टाइम इन विच अ पोप हैज अटेंडेड अ G7 समिट। सो पोप कौन होता है? ही इज द बिशप ऑफ रोम एंड अ विजिबल हेड ऑफ द वर्ल्ड वाइड कैथोलिक चर्च, करेक्ट। नेक्स्ट 2024 समिट वॉज द लास्ट समिट, सो सिंस कुछ कंट्रीज में इलेक्शन होने वाले हैं, दैट इज ब्रिटेन आपके UK में, दैट इज आपका जापान, दैट इज USA, सो आपका ऋषि सुनक, देन यू हैव फुमियो किशिदा, देन यू हैव जो बाइडन, सो इन तीनों का ये लास्ट समिट था, ठीक है। सो इसके बाद जो नए हेड्स ऑफ गवर्नमेंट आएंगे, दे विल अटेंड द G7, करेक्ट। मूविंग अहेड, सो इंडियन G7, सो आपको पता होगा नरेंद्र मोदी ऑल्सो अटेंडेड दिस G7, सो नरेंद्र मोदी ऑल्सो अटेंडेड, सो काइंडली नोट दैट दिस इज अ वेरी सिग्निफिकेंट मूव, क्योंकि इंडिया, एंड इसीलिए हम ये टॉपिक पढ़ भी रहे, राइट, क्योंकि इंडिया का जहां पे इंपॉर्टेंस हो, दैट टॉपिक इज वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आप क्लैट का सिलेबस भी देखो तो इसमें आपकी इंडिया की जितनी भी न्यूज है, इंडिया स्पेसिफिक या तो कोई इंटरनेशनल न्यूज है जहां पे इंडिया का कोई भी रोल है, वो टॉपिक इंपॉर्टेंट आता है, इसीलिए G7 समिट इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट,
ठीक है, क्योंकि आगे जाके ये बहुत इंपॉर्टेंस रखता है इंडिया के लिए. सो नेक्स्ट इज हाइलाइट्स ऑफ द समिट. करेक्ट. सो क्या क्या हुआ था इस समिट में? पहला तो इट वॉज डिस्कस्ड अबाउट द यूक्रेन वॉर. ठीक है, इसमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रेवेन्यू एक्सेलरेशन लोन्स के बारे में बात हुई है. सो दे आर बेसिकली सेइंग कि हम एक ऐसा स्कीम बनाएंगे जिसमें यूक्रेन में जितने लॉसेज हुए हैं, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट खत्म हो गई, राइट, देन लॉस ऑफ पीपल, लॉस ऑफ प्रॉपर्टी, जितने भी दिक्कतें हुई हैं वहाँ पे, उसको सॉर्ट आउट करने के लिए देन फॉर रेवेन्यू एनहांसमेंट हम काम करेंगे. एंड अगेन, ये रेवेन्यू एनहांसमेंट का जो पैसे हम देंगे, इट इज़ अ लोन, नॉट अ ग्रांट. लोन और ग्रांट में डिफरेंस होता है. लोन इज बेसिकली आपको आगे जाके पे बैक करना है, कभी ना कभी तो पे बैक करना है, 10 साल 20 साल जब भी आपको पेमेंट तो करनी पड़ेगी. ग्रांट में बेसिकली ये होता है कि आपको पैसे दे चुके हैं, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल इंडिया इज गिविंग टू सम कंट्री कि इतने पैसे आप ग्रांट में ले लो. ग्रांट में मतलब हम आपको दान दे रहे हैं, ठीक है, डोनेशन समझ लो. ठीक है, तो लोन और ग्रांट में डिफरेंस है. ठीक है, सो दिस इज ERA लोन्स, जो कि फॉर यूक्रेन वॉर के जितने भी कॉन्सिक्वेंसेज हैं उसको सही करने के लिए हम ये यूज करेंगे. देन एडिशनली 50 बिलियन हम एलोकेट करेंगे फॉर दिस पर्पस. ठीक है, दिस इज प्रॉब्ली अ ग्रांट. ठीक है, दिस इज अ लोन. ठीक है, ओके. देन सेकेंड इज स्टॉपिंग द वॉर इन गाजा. तो ऑब्वियसली जितनी भी दिक्कतें हो रही हैं गाजा में, ठीक है, जितने भी डेथ्स हो रही हैं, सेम सिचुएशन एज यूक्रेन, मच वर्स सिचुएशन देन यूक्रेन, तो हम वी आर स्ट्राइविंग दैट दिस विल बी स्टॉप्ड. अगेन, ये जो जितनी भी चीज़ें हो रही हैं ना, एक दिक्कत इसमें, ऑल द G7 मीटिंग्स आर नॉन बाइंडिंग नेचर, एज इन यहाँ पे जितने भी डिसीजंस लिए जाते हैं दैट इज नॉन बाइंडिंग, मतलब किसी पे अप्लाई नहीं होगा ये हो ना हो एग्जीक्यूट, अगर तो किसी को फर्क नहीं पड़ेगा. ठीक है, दिस मे और मे नॉट बी एप्लीकेबल. ठीक है, देन इट टॉक्ड अबाउट माइग्रेशन. सो बेसिकली इलीगल माइग्रेशन हो रही है यूरोप में अफ्रीका से. ठीक है, सो दिस हैज़ टू बी स्टॉप्ड. तो इसीलिए इन्होंने बोला कि वी शुड स्टॉप इलीगल माइग्रेशन फ्रॉम अफ्रीका इन यूरोप. सो अंडर द मेटाई प्लान इटली has been making significant investments in Africa. ठीक है, तो this is a developmental program organized by Italy in Africa, for Africa. ठीक है, then fourth, climate change. So 42% emission reduction करना है हमें 2030 तक. Currently plan is 19-33. Let's see कितना तक होता है. Almost double है इसका. Let's see, बहुत ज़्यादा distant dream है. Let's see it happens or not. Last, the G7 nations have committed to promote concrete infrastructure initiatives such as IMEC, India Middle East Europe Economic Corridor, and PG2, that is Partnership for Global Infrastructure and Investment Initiative. ठीक है, so ये basically दो major आपके डेवलपमेंट्स हुए हैं G7 समिट के अंदर, जो कि हम इसको आगे जाकर और डिटेल में पढ़ेंगे, दैट इज IMEC एंड PG2. तो ये इन्होंने एस्टैब्लिश किया है, तो ये हमें आगे जाके देखना है. देन इंपॉर्टेंस ऑफ इंडो पैसिफिक फॉर G7. सो इंडो पैसिफिक इज अ वेरी सिग्निफिकेंट इंपॉर्टेंस रखता है. ठीक है, फॉर स्पेशली फॉर जापान एंड देन इफ इंडिया कम्स लेटर. तो there is the only G7 member located in the region, that is Japan. So in Indo-Pacific ka bahut importance hai, hence they have talked about it, right? Okay, next, what is IMEC? That is the India Middle East Economic Corridor. It is a planned economic corridor that aims to bolster strengthen economic development by fostering connectivity and economic integration between Asia, Persian Gulf and Europe. ठीक है, सो दिस कॉरिडोर इज अ प्रपोज्ड रूट फ्रॉम इंडिया टू यूरोप. कहां से? थ्रू UAE, सऊदी अरेबिया, इसराइल एंड ग्रीस. ठीक है, दिस प्रोजेक्ट फॉर्म्स द पार्ट ऑफ पार्टनरशिप फॉर ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर एंड इन्वेस्टमेंट, जो कि PG2. ठीक है, सो दिस इज बेसिकली यू कैन से PG2 इज अ ब्रॉडर इनिशिएटिव, IMEC इज अ सबसेट ऑफ इट. ठीक है,
सो 9 सितंबर 2023 को क्या हुआ था, देयर वाज एन एमओयू साइंड बिटवीन दीज कंट्रीज. ठीक है, यू कैन रीड इट बाय पॉजिंग द वीडियो. देयर वाज एन एमओयू साइंड ऑन दिस डेट टू एस्टैब्लिश आईमैक. ठीक है, बट इट इज इनएफेक्टिव. क्यों? बिकॉज दिस प्रोजेक्ट हैज बीन डिलेड ड्यू टू द इसराइल हमास वॉर. तो उसके लिए मतलब जो वॉर हो रही है तो ये हो ही नहीं पा रहा है. आई मीन द आईमैक अभी कंस्ट्रक्ट हो ही नहीं है, तो लेट्स सी कब कंस्ट्रक्ट होता है, बट करेंटली ये डिलेड है. ठीक है, तो लेट्स सी. तो द प्रपोज्ड आईमैक विल कंसिस्ट ऑफ रेल रोड, सो रेल, शिप, शिप टू रेल नेटवर्क, सो बेसिकली शिप एंड रेलवे का ये मेजर कोऑर्डिनेशन होगा. राइट, रेल एंड शिप. सो कुछ रास्ते रेल से होंगे, कुछ रास्ते शिप से होंगे. राइट, एंड रोड ट्रांसपोर्ट रूट्स एक्सटेंडिंग अक्रॉस टू कॉरिडोर. फर्स्ट इज द ईस्ट कॉरिडोर विच विल कनेक्ट द इंडिया टू द अरेबियन गल्फ, एंड द नॉर्दर्न कॉरिडोर विच विल कनेक्ट द गल्फ टू यूरोप. सो दो कॉरिडोर है, दैट इज ईस्ट कॉरिडोर एंड नॉर्थ कॉरिडोर. तो मैप में देखते हैं अगर, तो दिस इज द इंडिया, यहाँ पे आई छूट गया है, इंडिया मिडिल ईस्ट यूरोप कॉरिडोर, दैट इज आईमैक. सो बेसिकली इट विल स्टार्ट इंडिया फ्रॉम द पोर्ट ऑफ मुंबई. तो यहाँ से इंडिया से अगर आप देखो, ये हो गया आपका पर्शियन गल्फ, पर्शियन और द अरेबियन गल्फ. सो यहां से फिर आप जाता है यूरोप की तरफ. सो यहां से दो भाग है, आप समझ लो ये दिस इज द पार्ट टू, जो कि आपका, अगर आप यहां पे देखो, द ईस्ट कॉरिडोर. ठीक है, ये हो गया आपका ईस्ट कॉरिडोर, ये आपका नॉर्थ कॉरिडोर. सो दो भागों में इट इज डिवाइडेड. राइट, सो ईस्ट कॉरिडोर एंड नॉर्थ कॉरिडोर. ठीक है, चलो. देन इफ यू टॉक अबाउट द ऑब्जेक्टिव्स, फर्स्ट इज टू क्रिएट अ कॉम्प्रिहेंसिव ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क. ठीक है, एक कॉम्प्रिहेंसिव ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क हमें बनाना है, दैट इज द फर्स्ट एम. सेकेंड एम, इट एम्स टू एनहांस द ट्रांसपोर्टेशन एफिशिएंसी, कि भैया कम टाइम लगे. ठीक है, आगे जाके हमें कोई और कॉरिडोर पे डिपेंडेंट ना होना पड़े, किसी और कंट्री पे डिपेंडेंट ना होना पड़े, एंड जितने भी आपके ट्रेड हैं दैट विल गो सीमलेसली. ठीक है, एंड दिस विल हेल्प रिड्यूस द कॉस्ट, क्योंकि टाइम कम लगेगी एंड डिस्टेंस कम है तो कॉस्ट भी कम लगेगा. राइट, इंक्रीज इकोनॉमिक यूनिटी, जनरेट एम्प्लॉयमेंट एंड लोअर जीएचजी गैसेस, सो ग्लोबल वार्मिंग वगैरह कम होगी. राइट, थर्ड, इट इज एक्सपेक्टेड टू ट्रांसफॉर्म द इंटीग्रेशन, सो देयर विल बी इंटीग्रेशन ऑफ एशिया, यूरोप एंड द मिडिल ईस्ट बाय फैसिलिटेटिंग ट्रेड एंड कनेक्टिविटी. ठीक है, अगर आप ट्रेड साथ में कर रहे हो तो आपकी जो कोऑर्डिनेशन बिटवीन द कंट्रीज है वो ही बहुत अच्छी आती है. राइट, ओके, इम्प्लीकेशंस देखो, इससे कुछ कुछ कॉन्सिक्वेंसेस होंगे. फर्स्ट, थ्वॉट टू द चाइनाज BRI. सो BRI इज द बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव. विच वॉज स्टार्टेड बाई चाइना इन द ईयर 2015. ठीक है, सो ये बेसिकली चाइनाज फ्लैगशिप जो इनिशिएटिव है, इट्स बेसिकली टू डू डेवलपमेंट्स इन द कंट्रीज ऑफ डिफरेंट कंट्रीज. आई मीन ईरान हो गया, रशिया में ज़रूरत नहीं होती, बट पाकिस्तान, छोटे कंट्रीज, बांग्लादेश, म्यांमार, श्रीलंका, यहाँ पे मतलब चाइना का रोल क्या होने वाला है कि हम इन्हें पैसे देंगे, विल गिव दैम मनी, will help them construct infrastructure projects. जैसे आपका China is constructing many ports in Sri Lanka, वैसे then ताकि वो जो countries हैं वो इतने debt में चले जाएं कि China will have a control over India. ठीक है, so this is all part of the string of pearls theory, which is this is a tactic by China कि हम India को, for example this India, अगर बहुत खराब ड्राइंग है बट कोई बात नहीं, दिस इंडिया, अगर यहाँ पे जितने भी कंट्रीज हैं, सो विल सराउंड इंडिया
बाय डिफरेंट, यहाँ पे श्रीलंका है, पाकिस्तान, मैं बांग्लादेश, म्यांमार यहाँ पे है, विल सराउंड इंडिया एंड जब कोई अटैक होने वाला होगा हम सारे तरीके से हर तरफ से अटैक करेंगे, राइट? दिस इज द इनिशिएटिव ऑफ चाइना. सो दिस इज जस्ट ऑपोजिट टू द आईमेक जो कि इंडिया यहाँ पे लीड लेने वाला है. आईमेक प्लस एक और है, दैट इज INSTC. आपको ये खुद से रिसर्च करना है, दैट इज द इंटरनेशनल नॉर्थ साउथ ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर. ये ईरान के थ्रू हो रहा है थ्रू द चाबहार पोर्ट एंड ये इंडिया कराने वाली है, ठीक है? वेरी सिमिलर टू दिस. सो ये दोनों इंडिया के इनिशिएटिव्स है. इंडिया इज लीडिंग दिस, ठीक है? नॉट टेक्निकली इंडिया, बट इंडिया इज लीडिंग दिस, ठीक है? ओके, सो दिस इज एज अगेंस्ट, इट विल स्टैंड अगेंस्ट द BRI. सेकेंड, इंटीग्रेशन अक्रॉस सिविलाइजेशन. अपने पिछले स्लाइड में बात की कि अगर बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक ग्रोथ होने वाला है, राइट? यहाँ पे एक पॉइंट है इकोनॉमिक ग्रोथ का, तो इकोनॉमिक ग्रोथ विल लीड टू इंटीग्रेशन. तो एशिया, यूरोप, ठीक है, देन आपका या एशिया एंड यूरोप मेजरली एंड मिडिल ईस्ट. सो यहाँ पे कनेक्शंस बढ़ेंगी, हमारे लोग वहाँ जाएंगे तो हम उनके लोग यहाँ आएंगे, तो इट विल बी अ ग्रेट कोऑर्डिनेशन, इट विल बी ग्रेट कनेक्शन जो कि यहाँ पे बिल्ड होने वाला है, राइट? थर्ड, ब्रेकिंग पाकिस्तान ओवरलैंड कनेक्टिविटी वीटो. सो एक और दिक्कत होती है कि हमें इंडिया से कहीं पर भी जाना तो पाकिस्तान एयर स्पेस, पाकिस्तान लैंड को यूज करके जाना पड़ता है, बट अब से नहीं होगा कि मुंबई से हम सीधा चले जाएंगे आपका पर्शियन गल्फ की तरफ, तो हमें पाकिस्तान को ही जरूरत ही नहीं है. तो दैट इज ऑल्सो अ मेजर इवेंट हियर, ठीक है, जो कि एक इम्प्लीकेशन है. फोर्थ, जो कि बट ऑब्वियस है कि अगर हम इतने बड़े प्रोजेक्ट का कंस्ट्रक्शन करने वाले हैं, देन ट्रेड अपॉर्चुनिटीज, इंडस्ट्रियल ग्रोथ, ये सब तो होने वाला, राइट? सो पीपल विल गेट एम्प्लॉयमेंट एक्सेट्रा एक्सेट्रा, तो इकोनॉमिक ग्रोथ बहुत ज्यादा होने वाला, राइट? देन फैसिलिटेटिंग SEZ. सो वॉट इज SEZ? SEZ इज बेसिकली, अगर मैं यहां पे एक्सप्लेन करूं, दे आर स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स. सो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स आर दोस प्लेसेस और दोस एरियाज इन विच द लॉज ऑफ द कंट्री और द लैंड आर नॉट एप्लीकेबल देयर, ठीक है? सो बेसिकली वहां के डिफरेंट लॉज होते हैं, ठीक है? फॉर एग्जाम्पल इंडिया है, सो एक कोई पर्टिकुलर पार्ट होगा जैसे गिफ्ट सिटी एंड गुजरात, वहां पे डिफरेंट लॉज होंगे, ठीक है? वहां पे डिफरेंट लॉज टू फैसिलिटेट और टू फेवर द बिजनेस एंटिटीज. बिजनेस को क्या दिक्कत होती है, आपको सही से इलेक्ट्रिसिटी मिल जाए, सही से आपको रॉ मटेरियल्स मिल जाए, ठीक है, आपको टैक्सेस कम देने पड़े, राइट? जहां पे लोग कम हो, क्योंकि फैक्ट्रीज होंगी तो लोगों को भी दिक्कत हो सकती है, पोल्यूशन वगैरह, तो वो सब चीजों को अगर हम बहुत ज्यादा लाइटन कर दें, अगर इतना स्ट्रिक्ट मेजर्स नहीं ले, जो कि यहाँ पे अगर इंडिया के मेनलैंड में इतने स्ट्रिक्ट मेजर्स लेने पड़ते हैं, अगर वहां पे नहीं ले तो बिजनेसेस को प्रॉफिट ज्यादा होगा, एंड प्रॉफिट्स होगा तो ऑब्वियसली उनको ही फायदा होगा, राइट? एंड SEZ आर बेसिकली टू वेलकम द बिजनेसेस, क्या आप हमारे कंट्री आओ, हमारे कंट्री में इन्वेस्ट करो. तो SEZ को बहुत ज्यादा फायदा पहुंचेगा बाय दिस IMEC, ठीक है? दीज आर द फोर मेजर implications. Next, so the parent initiative, that is Partnership for Global Infrastructure and Investment. This is a collaborative effort of the Group of Seven, that is the G7 countries, in order to fund the infrastructure projects in developing nations based on the trust principles of the Blue Dot Network. ये एक जापान एंड ऑस्ट्रेलिया का नेटवर्क है जो कि सिमिलर काम करता है फॉर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट वगैरह चीजें, ठीक है? इट इज इंटेंडेड टू ब्लॉक्स टू द ब्लॉक्स काउंटर टू चाइनाज ब्लॉक, यहां पे G7 है, ब्लॉक्स काउंटर टू चाइनाज बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव एंड अ की कंपोनेंट ऑफ द बिडन डॉक्ट्राइन PG2 रीब्रांड्स द बिल्ड बैक बेटर वर्ल्ड इनिशिएटिव. सो ये एक ऑलरेडी इनिशिएटिव था, इट वाज इनिशिएटिव अंडरटेकन बाय द G7 ओनली, लॉन्च्ड ऑन June 12, 2021, विच इज अगेन सिमिलर टू कि हम इसे काउंटर करेंगे BRI को फॉर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट टू कहां का इंफ्रास्ट्रक्चर, लो एंड मिडिल इनकम कंट्रीज, ठीक है? बट अनफॉर्चुनेटली ये सक्सेसफुल नहीं होता है, मतलब कोई इंप्लीमेंटेशन नहीं हुई, इफेक्टिविटी कुछ थी नहीं इसकी, देयरफॉर हमने इसे रीब्रांड किया टू PG2. सो बेसिकली दिस वाज बिल्ड बैक बेटर वर्ल्ड BBB3W, ये चेंज होता है PG2,
ठीक है, सो वी हैव रीब्रांडेड दिस, शायद अब कुछ हो जाए, बट लेटर आपको शायद ये भी सुनना पड़े कि शायद 6 months बाद, एक साल बाद ये भी रीब्रांड हो जाता है, ठीक है, इट्स पॉसिबल, ठीक है, एंड बिल्ड, सॉरी, दैट इज ब्लू डॉट नेटवर्क इज अ मल्टी स्टेक होल्डर इनिशिएटिव फॉर्म बाय द US, जापान एंड ऑस्ट्रेलिया टू प्रोवाइड असेसमेंट एंड सर्टिफिकेशन ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, सेम है, सो यू कैन से ब्लू डॉट नेटवर्क BDN इज इक्वल टू PG2 विच ऑल्सो इक्वल टू B3W, ठीक है, BDN एंड PG2 आर एग्जिस्टिंग, दिस इज नॉट एग्जिस्टिंग, ठीक है, ओके, वी आर डन, ठीक है, दिस वॉज योर G7 एंड जो भी चीजें थी, आई गेस वी हैव डिस्कस दैट, G7 क्या था, हाउ इट इज एस्टैब्लिश्ड, एंड वी ऑल्सो डिस्कस द करेंट हाईलाइट्स ऑफ द समिट एज वेल, राइट, सो लेट्स सॉल्व सम क्वेश्चंस, व्हाई वॉज रशिया एक्सपेल्ड फ्रॉम G7, दिस नॉट G8, दिस G7 जो कि लेटर G8 बन गया था, I mean, you can also say G8, but let's see G7 only. G7 in 2014. Failure to meet IMF loan conditions. Annexation of Crimea, which is the right answer. Hai. We know that. We have already studied. Support for North Korea's mission. This can never happen. North Korea ka support. Why will anyone do it? Withdrawal from the Paris Agreement. Again, not making sense. Only answer is annexation of Crimea. If you have such a question, you should have a direct answer in mind. You can't use elimination technique here, but you should have a direct answer in mind here. Second question, consider the following statements. Which of the following is correct? First statement, the first G7 summit happened in USA in 1975. Russia joined G7 in 1997. Kya answer hai? Pause karo and khud se socho ek bar. If you know the answer now, so first option mein, the first G7 summit happened in USA. This is incorrect. Kyunki USA mein second summit hua tha and France mein first summit hua tha. That is in 1975 and this was in 1976. ठीक है, रशिया ज्वाइंड G7 इन 1997, नो, यहां पे एक छोटा सा गलती है, रशिया ज्वाइंड इन 1998, उसको इनविटेशन मिला था 1997 में, ठीक है, सो आपको इयर्स बहुत एग्जैक्टली, इसीलिए मैंने एक फ्लो चार्ट के थ्रू आपको समझाया कि 1973 में क्या होता है, दैट इज वो यॉम किपुर वॉर, 1975 में क्या होता है, 1976 में क्या हुआ, 1977 यूरोपियन कमीशन को हमने इनवाइट किया था, द 1997 में हमने इनवाइट किया रशिया को, 1998 में रशिया ज्वाइंड एंड 2014 में रशिया वॉज एक्सपेल्ड, तो ये कंटिन्यूस प्रोसेस है, आपको याद रखना होगा ये टाइमलाइन ऑफ इवेंट्स को, ठीक है, देन ओनली यू कैन जस्ट हैव अ माइंड, तो यहाँ पे मैंने इसे एक स्ट्रक्चराइज फॉर्मेट में आपको बताया है ताकि आप अच्छे से याद कर पाओ, राइट, सो हियर नीदर 1 and 2 इज द राइट आंसर, क्योंकि एक भी करेक्ट आंसर नहीं है, ठीक है, सो दिस वॉज इट फॉर टूडे, ठीक है, यहाँ हमने टोटली G7 को एंड G7 को 50th समिट को हमने अच्छे से पढ़ा है फ्रॉम अ 360 degree व्यू, सो we will be doing this over a lot of other topics. So currently we are planning ki jitne bhi topics ho jaye for your CLAT 2025, which we are thinking these are the most and most important topics jo ki is saal ke CLAT ke bahut important hai. And this will be free videos on YouTube and this will be a series. And please stay tuned for the upcoming videos. Till then, bye-bye, take care, Jai Hind, thank you.